आप लोग देख सकते हैं अभी हमने इसका कैपेसिटर चेंज कर दिया और हमने क्लाइमीटर भी लगा दिया। अभी वो गए हैं पावर देने के लिए अलग से, तो अभी पावर देंगे तो हम देखेंगे हमारा कंप्रेसर चलता है कि नहीं चलता है। लगाइए, रहने दीजिए, ट्रिप हो गया है। देख रहे हैं आप लोग, ये ट्रिप हो गया है। यहाँ से चिंगारी छोड़ दिया था तो अभी जस्ट ये ट्रिप हो गया, यानी चला नहीं हमारा कंप्रेसर और ब्रेकर हमारा फिर ट्रिप हो गया। तो ऐसा बार बार प्रॉब्लम है, इसमें क्या प्रॉब्लम है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताएं।